विकसित भारत ग्यारंटी फॉर रोजगार एंड आजीविका मिशन ग्रामीण बा VBGRAMG बिल 2025 संसद रे गृहीत होईछि। एही बिल उभय लोकसभा और राज्यसभा रे पास होईछि। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अनुमोदन परे यह आईन रे परिणत हेबो। लोकसभा रे VBGRAMG बिल गृहीत हेबा परे केंद्र कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान एहाकू राज्यसभा रे आगत करिथिले। बाचनिक भोट रे एही बिल गृहीत होइथिला। VBGRAMG हेउछि महात्मा गांधी जातीय ग्रामीण निश्चित कर्म नियुक्ति आईन बा मनरेगार नुआ रूप। एथिरे वर्षकू 100 दिन परिवर्ते 125 दिन रोजगार मिलिबो। मनरेगा को केंद्र सरकार 100% पांठी जोगाउथिबा बेले VBGRAMG पई केंद्र सरकार 60% एवं राज्य सरकार 40% योगदान रहिबो।